चलो अभी बंदे पार तो कर रहे हैं सारे, मैं भी ट्राई करता हूँ। अगर होगी पार तो ठीक, और अगर ना हुई पार तो भाई क्या ही कह सकते हैं। जाने लायक है। और बड़ा बड़ा वाला, ऊपर वाला ये निकाल लियो वो भाई भाई। मेरा नाम है प्रकाश मैठानी। अभी मैं निकल चुका हूँ रामनगर से और मैं जा रहा हूँ अपने घर देघाट की तरफ को। और बारिश बहुत तेज़ हो रही है, पीछे भी आगे भी, और आगे लग रहा है कि और तेज़ भी होगी। और हमारे यहाँ के दो मेन गदरे हैं धनगढ़ी के, उनमें भर रखा होगा पानी। तो देखते हैं भाई आज क्या होता है वहाँ। उम्मीद कर रहा हूँ कि गाड़ी क्रॉस हो जाए वहाँ से, और अगर ना हुई तो भाई आज की रात रामनगर में ही काटनी पड़ेगी। गधेरे आने शुरू हो गए दोस्तों, देखना पड़ेगा धनगढ़ी ना आ जाए कहीं। सारे बंदे फॉग लाइट जला के आ रहे हैं, तो मतलब लग ही रहा है कि बारिश हुई है। यहाँ क्या अचानक रुक गई बारिश? भाई चल क्या रहा है, मेरे को तो समझ ही नहीं आ रहा यार। इस बंदे की गाड़ी में तो कुछ दिक्कत हुई है यार। जब भी आप जिम कॉर्बेट आओ तो ज़रा मतलब पहाड़ों का रास्ता यहाँ से, मतलब जो एक्सट्रीम बेंड वाला है ना, वो रास्ता थोड़ी यहाँ से शुरू हो जाता है। तो ध्यान से आना, क्योंकि अगर आपने पहाड़ों में पहले कभी ड्राइव नहीं करी है तो दिक्कत हो सकती है। मैं तो पिछले टाइम से पहाड़ों में ड्राइव कर रहा हूँ, और इस रास्ते में महीने में 2-3 बार तो हो गई। दिक्कत नहीं होनी चाहिए ज़्यादा। ऊपर जाके रुकूँगा जहाँ खाना खाने जाऊँगा, सब इसलिए जल्दी में ही भाग रहे हैं कि धनगढ़ी का गधेरा ना झेलना पड़े। वही है ठीक है। ओहो, यहाँ देख रहे हो, ये आया गधेरा पानी का। क्या हो रहा है कसम से, बहना नहीं है, बहना नहीं है भाई, बहना नहीं है। निकल के निकाल ली। ये वाला बहुत भयंकर था भाई साहब। यहाँ क्या ही हो रहा है ये। एक और रह गया बड़ा वाला भी, अगर वो निकल गया बस मज़ा आ जाएगा। उम्मीद करो यार वो बड़ा ना आया वो।
कैप्चर किया होगा सही से आज। तो ये वाला है एक, ये वाला तो निकल जाएगा शायद, मेरे को लगता है ना। बाकी देखते हैं इसमें क्या है हिसाब किताब इसका। ये वाला तो निकल जाना चाहिए आराम से, इसमें इतनी दिक्कत होनी नहीं चाहिए। ठीक है ना। लेट्स सी हाउ। भैया उधर वाला कितना बड़ा है? आगे है जानी पाएगी? ऊपर को ही जाना है। देखो यार, अब इनसे पूछा तो है, कह तो है भाई निकल जाएगी, देखते हैं क्या होता है। तो यहाँ पे देखो पानी भर रहा है यार इनमें ना, सब सारा पानी भरा हुआ है। ओहो, यहाँ तो भाई गाड़ी डूबने का आसार कर रहे हैं। DL नंबर गाड़ी जा रही है, इसके पीछे लगानी है। वेट करूँगा, ये बंदा निकाल लेगा तो मैं भी अपनी गाड़ी इसके पीछे निकाल लूँगा। मेन वाला निकल जाए, मेन अभी आना बाकी है, मेन वाला निकल जाए तो ठीक रहेगा। बाकी बारिश तो अच्छी अपनी हो ही रही है। लेट शूट पता नहीं कर रहा होगा यहाँ से, नहीं सही से। धनगढ़ी के गधेरे के बारे में मैंने सुना हुआ था लोगों से काफ़ी, कभी नहीं देखा था कि इतना आता और भी आता होगा ये। तो देखते हैं, चलो ये वाला वैसे लग नहीं रहा कि ज़्यादा आया हुआ है। देखता हूँ इसे, मैंने ये क्रॉस कर लिया भाई। यहाँ लग रहा है बारिश कम हुई है। यहाँ तो हुई नहीं यार बारिश। ये वाला तो मैं आराम से निकाल दूंगा इसके आने से पहले ही। जिसको ये वाला तो कुछ आया ही नहीं है भाई, ये इतना ही है छोटा बस। जय हो, निकल गया अपना तो मामला। अब मैंने थोड़ी सी एक चैन की सांस ली, इसका मतलब बारिश जो है ना वो पीछे ज़्यादा हो रही थी, है ना।